आज रमज़ान में इफ्तार के टाइम ही वॉशिंग मशीन ख़राब हो गई और मैं टेंशन में आ गई। लेकिन छोटी छोटी परेशानियां ही इंसान को थका देती हैं। और इफ्तार भी बनाना था, लाइट भी चली गई थी, लेकिन मैंने सब्र से काम लिया। मैंने सोचा यही तो ज़िंदगी है। इफ्तार के बाद मैंने बर्तन धोए। किचन मेरा कोई एस्थेटिक या फिर लग्जरी नहीं है, बस एक सिंपल सा घर है। मैं आपको वही दिखाती हूँ जो मेरी रियल रूटीन होती है। सारा काम ख़त्म करने के बाद मैंने सोचा क्यों ना चाय पी लूँ। चाय रखी और एक कप चाय के बाद दिल को थोड़ा सुकून मिला, तो लगा जैसे थकान उतर सी गई हो। होप आप लोगों को मेरे व्लॉग्स पसंद आ रहे हो। लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब लास्ट में कीजिएगा। आपकी सपोर्ट ही मेरा हौसला है।